लगातार खांसी हो रही है? दवा लेने से पहले ये आयुर्वेदिक उपाय जरूर जान लो। खांसी होने से गला दर्द करता है और बोलने में भी परेशानी होती है। शहद और अदरक का सेवन करने से खांसी में जल्दी आराम मिलता है। गुनगुना पानी पीना और भाप लेना भी बहुत फायदेमंद होता है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेडिकल वाला चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी समस्या कमेंट में जरूर बताएं।